क्या दोस्तों, मैं डॉक्टर स्पर्श निगम। तो दोस्तों ये वीडियो है जिन लोगों के मुंह खोलने पर कड़क कड़क की आवाज़ आती है या खुलने के साथ दर्द भी होता है और आवाज़ भी आ रही है। तो दोस्तों इसमें मैं आपको 5 एक्सरसाइज बताऊंगा कैसे करनी है, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों हर एक एक्सरसाइज के बाद हम अपनी जो मसल्स है, जॉ की मसल्स, उनको धीरे धीरे करके ऐसे ऐसे हम मसाज जरूर करेंगे कान के पास और जबड़े के नीचे। तो पहली एक्सरसाइज है जिसमें अपने उंगली को लेकर के बस केवल एक फिंगर ओपन करना है और टंग को ऊपर पीछे तालू पर टच करना है। देखिए ऐसे जितनी देर तक आप खोल के रख सकते हैं, 5 सेकंड 10 सेकंड ऐसे करना है। ये पहली एक्सरसाइज। दोस्तों दूसरी एक्सरसाइज क्या है, आपको अपनी थंब को ऐसे चिन पे रखना है और थोड़ा सा मुंह खोलना है, एक उंगली जितना बस। ऐसे खोलिए, फिर लेफ्ट की तरफ वापस लाइए, फिर राइट की तरफ वापस लाइए, फिर लेफ्ट की तरफ वापस लाइए। ऐसे ही करना है आपको 10 से 12 रेपिटेशंस। दोस्तों तीसरी एक्सरसाइज में क्या करना है, आपको अपना मुंह पूरा बड़ा खोलना है और फिर राइट और लेफ्ट इसको पुश करना है। पूरा मुंह खोलेंगे, थंब को चिन पे रखा, लेफ्ट को पुश किया, वापस लाए, मुंह खोला, राइट को पुश किया, वापस लाए। ऐसे आपको 3 से 5 रेपिटेशन करनी है। दोस्तों अगर किसी भी एक्सरसाइज में आपको जबड़े के पास दर्द तेज हो रहा है तो उसको धीरे धीरे करिए या फिर एक्सरसाइज को मत कीजिए। दोस्तों चौथी एक्सरसाइज में क्या करना है, आपको टंग के साथ अपना मूवमेंट देना है। दोस्तों बड़ा मुंह खोलेंगे, जीभ बाहर निकालेंगे और लेफ्ट और राइट लेके जाएंगे। इस तरीके से आपको अपने जबड़े को जीभ के साथ राइट और लेफ्ट चलाना है। इसके भी आपको 15 से 20 रेपिटेशन करने हैं। ध्यान रखिए दोस्तों, किसी भी एक्सरसाइज में अगर आपको जबड़े के पास दर्द हो रहा है तो आपको एक्सरसाइज वहीं के वहीं रोक देनी है। अब दोस्तों लास्ट एक्सरसाइज में क्या करना है, आपको अपने हेड को टिल्ट करना है 45 डिग्री एंगल पे। ऐसे पकड़ेंगे और वापस फिर से पकड़ेंगे दूसरी तरफ से, वापस। ऐसे रेपिटेशन भी आपको 15 से 20 बार डेली करने हैं। दोस्तों हर बार आप ध्यान रखिए, एवरी एक्सरसाइज के बाद आपको अपने जबड़े की मसल्स को धीरे धीरे मसाज जरूर करना है, जिससे आपके जो भी आपको खिंचाव महसूस हो रहा हो जहां पर भी, उसको हल्के से हल्के हाथ से मसाज जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों ये एक्सरसाइज आपको कैसी लगी? अगर आपको ये एक्सरसाइज करने के बाद भी जबड़े में पेन हो रहा है, कोई दिक्कत हो रही है, तो मुझे मैसेज करके जरूर बताइए। नीचे लिखिए जॉ क्लिकिंग साउंड और मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।